Hello friends, welcome. My name is Sid Shah and I am from Think and Grow Rich Academy. I welcome each and every one of you over here. By profession, I am a chartered accountant, MBA in finance, but now I am into full-time into coaching and training. We have got an exclusive license from the US, from the Napoleon Hill Foundation to coach and train on the world-class principles of success of Think and Grow Rich. And today's topic is a very interesting topic, dear to my heart and important for each and every one of you, especially our viewers also over there. It's about effective time management in the new millennium. Okay, time management ko to sab time ki to sabki mara mari hai, sabke liye hai, sabko time management ki zarurat hai. To pehle to time management ka program exactly we have started on time. So that is a key thing which we have to address to. If I am not starting my time management program on time, to mujhe koi authority nahi hai bolne ke liye ki kaise manage kara kiya jaye time. To pehle to hai ki hamara time pe program start hona, aapka time pe aana yahan pe, and viewers ka bhi time nikal ke ye video dekhna, that is really really I admire and appreciate and acknowledge each and every one of you for that. Okay, so today आज एक जो भी हम टाइम स्पेंड करेंगे, वी विल गो थ्रू सम कॉन्सेप्ट्स ऑफ टाइम मैनेजमेंट, हाउ यू कैन अप्लाई इट इन योर डेली लाइफ सो दैट यू कैन यूज़ योर टाइम इन अ मच बेटर वे. ऑलराइट, एंड उसमें आई विल बी गिविंग यू सम एग्जांपल्स ऑफ पीपल हु हैव बीन इफेक्टिवली यूजिंग टाइम इन देयर ओन लाइफ एंड प्रोड्यूस्ड वेरी प्रोडक्टिव एंड मैसिव रिजल्ट, बहुत ज़बरदस्त रिजल्ट लिए हैं. तो वो मैं थोड़े एग्जांपल्स भी आपको दूंगा, और जैसे मेरे हेलो वेलकम प्लीज़ या आइए, एंड जैसे मैं एग्जांपल्स में देता हूँ तो मेरी स्टाइल है एग्जांपल्स देने की कि मैं ऐसे ही मैं बोल ही देता हूँ, हाँ चलो ये एग्जांपल है और ये आपका है. थोड़ा रिडल्स स्टाइल से एग्जांपल्स दूंगा मैं, सो दैट थोड़ा इंटरेस्टिंग हो जाए और क्विज टाइप रहेगा, तो थोड़ा आपको भी पार्टिसिपेशन मज़ा आएगा. ओके, सो आर वी रेडी फॉर दैट? या ओके ग्रेट. सो पहले मैं पूछता हूँ फ्रेंड्स के जब भी मैं टाइम मैनेजमेंट बोलता हूँ आपको, तो व्हाट एग्जैक्टली द फर्स्ट थिंग विच कम्स इनटू योर माइंड? सो व्हाट इज टाइम मैनेजमेंट? या यस सर, एनी इनपुट्स? यस सर प्लीज. ऑफ कोर्स ओके. Okay. Some buffer के कुछ आगे, करेक्ट सर. सो दैट्स योर वेरी नाइस ग्रेट. सो दैट्स योर कॉन्सेप्ट ऑफ टाइम मैनेजमेंट, सुपर. एनीबडी एल्स वॉन्ट्स टू शेयर? यस प्लीज, आई विल कम बैक टू सर. यस यस प्लीज प्लीज शेयर योर थॉट्स. यस वेलकम माई फ्रेंड, वेलकम. यस कुछ मनपसंद चीजें हैं तो वो भले वो टाइम लगता नहीं कि कहाँ टाइम जा रहा है, बस चलते जा रहा है चलते जा रहा है. और कुछ अगर पसंद नहीं आ रहे आ रहे यार, 10 मिनट भी भारी लगते हैं, ऐसी बात है. करेक्ट, सो व्हाट एवर यू लाइक इट, वहाँ पे टाइम इजीली हो सकता है. दैट्स योर कॉन्सेप्ट ऑफ टाइम मैनेजमेंट. सर यू वांटेड टू शेयर समथिंग? थैंक यू. यस प्लीज शेयर. Priority planning based on the importance to me. To you, of course. To me. Of course. That yeah. First thing. Okay. And second thing, be flexible. Okay. And be in the flow. Be flexible so that and I be in the flow. Shift from my focus from one point to another. Very nice. So first is the prioritization based on what you got, and then be flexible based upon whatever is coming up. Super, very nice concept. Yes, my friend, so we are just discussing about what do you mean by time management. So I'm giving you, everybody's right, and I want to acknowledge each and every one of you for sharing your thoughts on time management. आपने share किया, but time management के जो मेरे हिसाब से जो मैं guru मानता हूँ time management के, जिसने concepts time management के पूरे world में specialize किए हैं, तो उनके हिसाब से टाइम मैनेजमेंट वो क्या बोलते हैं, लेट मी जस्ट यू नो गिव इट आउट टू यू दिस. स्टीवन कोवी, विच आई फाइंड इज वन ऑफ द की पर्सन हु हैज चेंज द वे वी लुक एट टाइम, ही सेज द टाइम मैनेजमेंट इज अ मिसनोमर. वी कैन नॉट मैनेज टाइम, वी हैव टू मैनेज आर सेल्व्स इन दोस वॉट एवर टाइम वी आर वॉन्ट टू डू इट. सो 24 घंटे तो मुझे मेरे पास भी है, मुकेश अंबानी के पास भी है, जेफ बेजोस के पास भी है, बिल गेट्स के पास भी है, सबके पास 24 घंटे, सब मानते हैं. यस या किसी के पास एक मिनट भी एक्स्ट्रा है? नहीं है. तो हम वो 24 घंटे कैसे मैनेज करते हैं? ओके,
So we have to manage ourselves in that 24 hours. So time management is a misnomer. Sab log bolte time management, time, but it is a misnomer. We have to manage ourselves in that time which we have got. Yeah. But time is precious. Everybody agrees? Yeah. Everybody is precious. Some people say time is money. और पैसा तो चलो ठीक है बट टाइम एक बार गया तो वो नहीं मिलता पैसा तो बाद में भी मिल जाएगा कमा लेंगे ओनली इट्स ओनली प्रेशियस कमोडिटी विच यू नो कैन नॉट बी रिप्लेस्ड ऐसा कुछ नहीं कर सकते सो टाइम इज प्रेशियस तो मैं टाइम मैनेजमेंट से जाने से पहले टू गेंटर टू द सब्जेक्ट मैं टाइम की जो कीमत जो कीमती चीज़ है टाइम समय उसकी मैं आपको अलग अलग पहलू बताना चाहता हूँ कि किस तरह से टाइम इज प्रेशियस ओके So just look at some interesting picture on the slide and from that context आप देखिए कि कैसे कैसे अलग अलग angle से time precious है अपनी जिंदगी में So time is precious. Ask a coach whose team is behind in the final seconds of the game. अरे कर कर last minute है tie हो चुका है last ball six जो भी है time is precious. Correct? So from the sports point of view time is precious. What else? Time is precious. Ask an air traffic controller. इन चार्ज ऑफ स्केड्यूलिंग टेक ऑफ्स एंड लैंडिंग्स यानी आज ही कुछ पेपर में आया है कि कुछ रनवे कुछ बिफोर प्री मॉनसून के लिए बंद रहेगा और इतने 90 मिनट्स के लिए बंद रहेगा उसका इम्पैक्ट कितना होने वाला है 200 फ्लाइट्स का इम्पैक्ट होने वाला है तो यू कैन इमेजिन कि प्री मॉनसून के लिए मुंबई एयरपोर्ट में जो हो रहा है उसका इम्पैक्ट कितना टाइम और कितने स्केड्यूलिंग पे और कितना प्रॉफिटेबिलिटी पे फर्क पड़ेगा एयरलाइंस के इतना फ्यूल ज़्यादा जा रहा है इतना डिले जा रहा है इतना सब कंप्लेंट्स आएंगी तो यू सी अंडरस्टैंड हाउ मच टाइम इज प्रेशियस Then, time is precious. Ask a news reporter who has just received a breaking story. अरे I should be the first person कल सुबह पहली खबर मुझे जानी चाहिए आज खबर मिली है आज की ताज़ा खबर मुझे अभी मिलनी चाहिए सबसे पहले So from that point of view, time is precious. What else, friends? Time is precious. Ask a cancer patient who has just learned there are only 2 months to live. So we are in this or area over here, health library में हम हैं You know that, you know, kind of medicines are there, kind of diseases are there. And time is precious from that perspective also. Yeah. So do we all agree time is precious? Yeah. Alag-alag angles, har ek person ke liye time is precious. Abhi, as I told you before, I'll be giving you some examples so that hum aaj ek kasam main aapse lene wala hun. Wo kasam aisa hai, ke aaj ke baad, hum ye 5 words zindagi mein kabhi nahi bolenge. Kya 5 words hai? Mere paas time nahi hai. I do not have enough time. English में अगर बोलना है तो I do not have enough time. और हिंदी या उसमें बोलना है तो मेरे पास time नहीं है. ये कसम मैं आपसे दिलवा के रहूँगा कि ये अपने ज़ुबान से कभी निकलना नहीं चाहिए कि मेरे पास time नहीं है. या तो करना है तो काम करो, नहीं करना है तो मत करो. Okay? Or delegate it or don't do it. So I will tell you why I am telling you to give this particular kasam. Why I am telling you to that with these examples. Okay. So let's start with examples. Are we ready? Yes. Sir. Yeah. So now just check this person's time management challenge. Abhi main naam nahi bata raha hu. Sab thode bullet points hits de raha hu. Imagine he is a CEO of a company situated at 10,000 kilometers apart. Yani world ka multinational company ka CEO hai. Aur uske do headquarters hai. एक हेडक्वार्टर्स टोक्यो में है जापान में और दूसरी कंपनी के हेडक्वार्टर्स है पेरिस में ओके तो दोनों का डिस्टेंस अप्रॉक्सीमेटली 10,000 किलोमीटर्स अपार्ट है ठीक है सो दैट इज द वे इट इज एंड हाउ डज ही स्पेंड ही गोज फ्रॉम पेरिस टू टोक्यो एंड स्पेंड्स 1 or 2 weeks ओवर देयर यानी दोनों हैंडलिंग करने पड़ते हैं जैसे आपने बताया सर के वैसे ग्लोब ट्रॉटर कैसे आपका सर कर रहा है तो सिमिलर टू दैट ये भी एक ग्लोब ट्रॉटर ही है सीईओ ऑफ अ कंपनी और जैसे आपने कभी ऐसा देखा है कि आप अपने जॉब में कि आप समझो किसी ने काम किया होगा कि कोई एरिया में आप अच्छा काम करते हो घर में भी कुछ अच्छा काम करते हो कि आप कोई स्कूल में कोई प्रोजेक्ट या कॉलेज में प्रोजेक्ट किया होगा आप सबसे अच्छा काम करते हो तो बाकी सब लोग क्या बोलते हैं अरे वो बराबर काम करे थोड़ा उसको और काम दे देना ऐसा देखा है कि जो काम अच्छा करता है उसको और काम दिया जाता है होता है कि नहीं होता है हाँ तो ऐसे ही इसमें ऐसा हुआ कि ही वॉज परफॉर्मिंग वेरी वेल तो पेरिस और टोक्यो का संभाल रहा था कंपनी ने बोर्ड ने क्या बोला रही इज द बेस्ट परफॉर्मर अभी इसको क्या करते हैं नॉर्थ अमेरिकन ऑपरेशंस भी देते हैं यानी एक्स्ट्रा रिस्पॉन्सिबिलिटी सो टिपिकली एवरी क्वार्टर ही इज हैज टू गो फॉर 1 week इन द यूएस ऑल्सो बिकॉज उसको यूएस और कैनेडा नॉर्थ अमेरिकन ऑपरेशंस का भी रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दिया बिकॉज ही इज परफॉर्मिंग सो वेल ओके तो आप समझिए उसके आप दिन में जाइए कि उसकी एक्टिविटी कैसी रहेगी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी वो रिस्पॉन्सिबिलिटी और आगे भी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी वॉट एल्स फ्रेंड्स सो 2 weeks इन जापान 2 weeks in France is a typical one for him.
दो-दो हफ्ते अपना महीना डिवाइड करता है, दो महीने जापान में रहेगा, दो महीने वो फ्रांस में रहेगा, और जैसे आप समझ सकते हो कि लैंग्वेज इशू इज ऑल्सो देयर, यानी उसके लिए ही हैज़ अ पर्सनल असिस्टेंट फॉर इन फ्रांस, यूएस एंड जापान ऑल्सो, बिकॉज यूरोप फ्रांस फ्रेंच रहेगी, वहाँ पे जैपनीज रहेगी, वहाँ पे इंग्लिश रहेगी, तो उसमें टाइम बर्बाद नहीं हो, इसके लिए उसने हर एक कंट्री का अलग अलग उसने असिस्टेंट रखा ताकि जुबानी उसके तकलीफ नहीं हुए। और उसकी मीटिंग कैसे स्ट्रक्चर होती है, द मैक्सिमम मीटिंग टाइम इज 90 मिनट, 90 मिनट से ज़्यादा मैं कोई टाइम मैं रखूंगा नहीं, 50% फॉर प्रेजेंटेशन एंड अबाउट 45 मिनट्स फॉर प्रेजेंटेशन एंड 45 मिनट्स इज फॉर डिस्कशन, दैट्स इट। उससे ज़्यादा फिर आप जो भी बोलेंगे वो क्रैप है, वो स्टोरी है, उसका कोई मतलब नहीं है। तो फ्रेंड्स, ये सारे मैंने हिंट्स दिए हैं, एनी गेसेस फ्रॉम यू, नो राइट और रॉन्ग आंसर, क्या कोई गेस कर सकते हैं कि ये कौन बंदा है जिसका इसका ऐसा वर्क प्रोफाइल है? यस, फ्रांस, जापान, टोक्यो, यूएस, हाँ, यह सो दिस इज ऑल्सो अ सीईओ ऑफ अ मल्टीनेशनल कंपनी, इफ यू कैन गेस। और मैं ऐसा भी बोल सकता हूँ कि ये कंपनी का जो प्रोडक्ट है ना वो इंडिया में भी है, ऐसा नहीं कि इंडिया में ये प्रोडक्ट नहीं है, इंडिया में भी ये कंपनी का प्रोडक्ट है, और शायद किसी के यूज भी किया होगा ये प्रोडक्ट। और कुछ हिंट चाहिए आपको, और थोड़ी हिंट चाहिए, या एनी गेसेस? सॉरी, मार्क जुकरबर्ग, बट वो जापान क्यों जाएगा, वो फ्रांस पेरिस क्यों जाएगा, अभी तो बहुत न्यूज़ में है वो अलग रीजन से, बट अच्छा मैं आपको और एक हिंट देता हूँ, ही इज़ द सीईओ ऑफ अ ऑटोमोबाइल कंपनी, यानी गाड़ी की कंपनी का सीईओ है, नॉट होंडा, वो टोक्यो है इसलिए आप अभी जो होंडा बोलेंगे, हाँ गेस, कम ऑन कम ऑन कम ऑन गेस, अभी तो आपको आना चाहिए सर, गाड़ी की गाड़ी उसकी इंडिया में भी चल रही है, शुड आई गिव इट आउट? हाँ यस, वी गॉट इट, यस, ही इज कार्लोस घोसन, इज कार्लोस घोसन, रेनॉल्ट, निसान एंड अभी मित्सुबिशी का भी वो सीईओ बन गए हैं, ओके, ही इज दी कार्लोस घोसन एंड दिस इज अ रियल लाइफ एग्जाम्पल स्टोरी। अभी मैं आपको थोड़ा बैकग्राउंड देता हूँ कि वॉट हैज ही अचीव्ड, what has he achieved in his career. So this is a brief history of what his is. He's the chairman of Renault, Nissan and Mitsubishi Motors. He restructured Renault to profitability. Profitability nahi thi Renault mein, CEO bane aur company nafa karna shuru kar li. Aur kya kiya? Turnaround of Nissan from its bankruptcy, almost bankrupt ho gayi thi Nissan, wo CEO bane aur company ko upar leke aaye. Aur he was awarded the Asia Businessman of the Year in 2002 and Man of the Year in 2003. So this is the work which he has done, friends, being a CEO of a global company. ऐसी कंपनी का सीईओ बना है और कंपनी में भी बहुत सारा उसने प्रगति की है। अभी आप बोलेंगे कि यार ये तो चलो ठीक है, ऐसी कंपनी है, ऐसा सीईओ है, तो ये तो सिर्फ पूरा दिन काम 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 ही करते रहेगा ना, और तो कुछ रहेगा नहीं। या बट नाउ लेट्स लुक एट द झलक, जो उसकी पर्सनल लाइफ का मैं झलक देता हूँ, बट पहले तो क्या लगेगा कि ही इज अ वर्कहॉलिक, उसके पास टाइम ही नहीं रहेगा अपने बीवी बच्चों के लिए, ऐसा ही फीलिंग आता है ना आप सबको कि इतना टॉप नॉच, इतना रिस्पॉन्सिबिलिटी, इतना ट्रैवल, कहाँ पे वो अपने बीवी बच्चों को या अपने लिए टाइम निकाल पाता होगा? तो दिस इज वेयर फ्रेंड्स द टाइम मैनेजमेंट द की इज, बट स्टिल फ्रेंड्स ही डज नॉट ब्रिंग वर्क एट होम, यानी ब्रीफ केस वो घर पर लेके नहीं आता है, काम एक बार ऑफिस में खत्म किया, ओके, वॉट एल्स, ही प्लेज विद हिज 4 children एंड स्पेंड्स टाइम विद हिज फैमिली ऑन वीकेंड्स, okay, he needs 6 hours of sleep, his best time of thinking is before 8 a.m. his first meeting should not start before 8 a.m. this is the way he manages his personal life also. To duniya mein kisi bhi kone mein rahenge, US mein rahenge, Europe mein rahenge, Japan mein rahenge, kahan pe bhi rahenge, weekend pe unko wapas aana hi aana hai apne ghar pe, wo plan kar sakte hai aisa travel apna, kyun, and he can afford also, he is a top notch CEO of a company, multinational company. So now friends, ये एग्जाम्पल मैं आपको इसलिए दे रहा हूँ, रास्ते पे गाड़ी दिखेगी आपको, दिखेगी ना रास्ते पे गाड़ी तो दिखेगी ना आपको, जब भी गाड़ी दिखती है तो ये एग्जाम्पल आपके दिमाग में बैठना चाहिए, तो आप कभी बोलेंगे अरे मेरे पास टाइम नहीं है, मेरा मारा मारी हो रहा है, ये हो रहा है, गाड़ी पर देख, रस्ते पर गाड़ी तो दिखती है ना, देख गाड़ी का सीईओ जो कैसे मैनेज करता है अपना टाइम, और फिर बोलना मत कि मेरे पास टाइम नहीं है, बोलेंगे नहीं बोलेंगे ना, नहीं बोलेंगे ना,
कसम खा ली अभी नहीं बोलेंगे राइट. सो फ्रेंड्स इज दिस एग्जाम्पल हेल्पिंग यू या इज दिस एग्जाम्पल हेल्पिंग यू. सी ये मैंने आपको मेरा जनरल नॉलेज बताने के लिए कि आपका जनरल नॉलेज बढ़ाने के लिए नहीं दिया है. ये एक मेमोरी हुक है. गाड़ी रास्ते पे आपको दिखने ही वाली है. ये एक मेमोरी हुक है. ये मैंने एग्जाम्पल इसलिए दिया कि आप गाड़ी रास्ते पे देखेंगे. जैसे गाड़ी से आप ये सीईओ का कनेक्शन करिए टाइम का कि ये बंदा ये कैसे अपना टाइम मैनेज कर सकता है तो मैं क्यों मेरा काम मैनेज नहीं कर पाऊँ. तो वो एंगल से आप ये एग्जाम्पल को देखिए तो आपके दिमाग में बैठेगा. मैं तो आपका लेक्चर यहाँ से निकल के निकल जाऊँगा बट टाइम मैनेजमेंट का फंडा आपके दिमाग में बिठा के जाऊँगा ये मेरा वादा है. एग्जाम्पल हेल्पिंग यू. ओके वन मोर एग्जाम्पल. ठीक है अभी मैं बिजनेस बैकग्राउंड से हूँ तो आई एम गिविंग एग्जाम्पल्स ऑफ ऑल बिजनेस मैन एंड सीईओस. ठीक है और ऐसा नहीं कि इंडिया के एग्जाम्पल्स में नहीं दे रहा हूँ. तो इंडिया में भी बहुत सारे अच्छे ऐसे एग्जाम्पल्स है बट थोड़ा मल्टीनेशनल फ्लेवर दे रहा हूँ आपको इंटरनेशनल फ्लेवर दे रहा हूँ. ओके सो वन मोर एग्जाम्पल रेडी फॉर दैट. ओके सो नाउ फ्रेंड्स ही इज अ मेंबर ऑफ द 5 AM क्लब. यानी 5 बजे अपनी दिन की शुरुआत करता है वो. एवरी डे गेट्स अप अर्ली इन द मॉर्निंग. दिस टर्म इज एक्चुअली कॉइन्ड बाय रॉबिन शर्मा दैट इफ यू गेट अप एट 5 o'clock इन द मॉर्निंग दैट मीन्स यू आर अ 5 AM क्लब मेंबर. So he gets up 5 AM in the morning. He reads 3 newspapers in the morning. सुबह उठ के उनको 3 newspapers की पढ़ने की हैबिट है. He knows what's happening all across. उसको newspapers पढ़ने चाहिए. First thing first क्या होता है. He listens to a voicemail summarizing the results of the sales which has happened in the past 24 hours. यानी मेरी कंपनी अगेन इज ए सीईओ ऑफ अ ग्लोबल सीईओ कंपनी. मेरी कंपनी ने पूरे दुनिया में पिछले 24 घंटे में कितना सेल्स किया है कितना टर्नओवर किया है ये उसको मिलना चाहिए. फर्स्ट थिंग एक वॉइस मेल में समरी उनको आ जाती है कि मेरा कंपनी का टोटल सेल्स क्या है. ठीक है अभी जैसे ये इनकी ऑफिस US में है और टाइम जोन्स के हिसाब से पूरी वर्ल्ड में उनके सब ऑफिसेज हैं. तो जैसे टाइम के जोन के हिसाब से यूरोप इज अहेड ऑफ US टाइम जोन के हिसाब से. ठीक है तो अर्ली मॉर्निंग इज स्पेंड टाइम कॉलिंग ग्रीस और स्पेन सीईओ के वहाँ पे क्या हुआ व्हाट इज द स्टेटस ओवर देयर. यानी US स्टार्ट नहीं हुआ होता है बिजनेस में तभी यूरोप एंड इज ऑलरेडी स्टार्टेड. तो ही टॉक्स ऑन हिज वे टू हिज ऑफिस के व्हाट इज द सीन ओवर देयर. सो द कॉन कॉल्स आर स्केड्यूल्ड ऑफ यूरोप इन द मॉर्निंग. फर्स्ट थिंग व्हेन ही रीचेस होम इज दैट ही गेट्स अ फ्लैश रिपोर्ट कि आज उसको क्या करना है उसके आज दिन की आज एक्टिविटीज क्या है. वो फर्स्ट थिंग सबसे पहले वो आ जाती है कि मेरे दिन में मुझे क्या क्या चीज़ करनी है. यानी दिन की शुरुआत के टाइम ही हाउ इज द डे गोइंग टू एंड इट्स प्लान दैट्स कंप्लीटली प्लान. सो द डे इज एक्चुअली फिनिश बिफोर इट इज स्टार्टेड. ओके वॉज द लास्ट पॉइंट. सो टिपिकली US बिजनेस इन द डे एंड जैसे रात होती है US में तभी एशिया में दिन होता है नेक्स्ट डे मॉर्निंग. या सो ही टॉक्स विद एशिया आइदर इंडिया और चाइना दैट वॉट आर द थिंग्स ओवर देयर वॉट इज द कॉम्पिटिशन डूइंग हाउ इज द नंबर्स ओवर देयर वॉट कैन वी डू. उनके कंट्री हेड से बात होती है. सो दिस इज टिपिकली द वे ही मैनेजेज हिज टाइम. ये कंपनी भी इंडिया में है और काफ़ी सारे जन यहाँ से गए भी होंगे. तो एनी गेसेस कौन है ये बंदा किस सीईओ को कंपनी का सीईओ है. वन मोर हिंट सर यू वांट वन मोर हिंट या और शुड आई गिव इट आउट. ओके हिंट देता हूँ. आई कैन से दैट वे दैट ये जो अभी कल्चर हमारा जो है ये कल्चर में ये जॉइंट सारे जगह अलग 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 है. कोई मॉल में जाएंगे तो भी मिलेंगे आपको. ये कंपनी जो प्रोडक्ट बनाती है सब सब जगह मिलेगी आपको. हाँ यू गॉट इट सो ही इज होवार्ड शुल्ज ऑफ स्टारबक्स कॉफी. यस ही इज शुल्ज ऑफ होवार्ड शुल्ज ऑफ स्टारबक्स कॉफी. दिस इज एक्चुअली द डे इन द लाइफ ऑफ होवार्ड शुल्ज. तो अगेन फ्रेंड्स दिस इज नॉट गिवन टू इंक्रीज योर जनरल नॉलेज और शो माय जनरल नॉलेज बट कॉफी जॉइंट तो आप कहाँ पे भी देखेंगे. आज कैफे कॉफी डे बरिस्ता ये वो आपको कहाँ भी दिख जाएगा. तभी आप चेक करिए आपका टाइम मैनेजमेंट चैलेंज कि भाई ये अगर सीईओ मैनेज कर सकता है तो मैं मेरा जो भी मेरा वर्क लाइफ जो भी है मैं क्यों मैनेज नहीं कर पाऊँ. इट्स अगेन अ मेमोरी हुक फॉर यू. गाड़ी देखेंगे तो मेमोरी हुक पहला मेमोरी हुक दिया मैंने आपको और दूसरा मेमोरी हुक ये दिया कि आप चाय कॉफ़ी कभी भी आप लिएंगे पियेंगे देखेंगे तो सीईओ ऑफ स्टारबक्स आपको याद आना चाहिए. दिस इज एग्जाम्पल हेल्पिंग यू फ्रेंड्स. या वो कसम खाइए सर आपको भी मैं कसम खिलवाऊंगा. मेरे पास टाइम नहीं है बोलना नहीं है अभी. ओके या तो करना है या तो नहीं करना है. ओके सो नाउ विद दिस बैकग्राउंड मैंने आपको एक स्ट्रेच करके एग्जाम्पल्स दोनों दिए सो दैट योर इमेजिनेशन इज स्ट्रेच्ड कि मेरा टाइम मैनेजमेंट मैं क्यों बोलता हूँ कि मेरे पास टाइम नहीं है विद दिस काइंड ऑफ सीईओज हु आर मैनेजिंग दैट टाइम. ऑलराइट नाउ थोड़ा थियोरी कराएंगे. थियोरी इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू सो दैट आपके जो लाइफ के कॉन्सेप्ट्स है
of time that has to be clearly classified. So theory isme aisa hai that there are some terms which are, some things which are important, some things which are urgent. Some things which are important, some things which are urgent. So uske definitions jo hai, main aapko aaj bataunga. How do you classify any activity in your life as important, yani mahatv ka hai ke nahi hai, aur urgent, yani urgent ko aap hindi mein kya bolte hai? Turant, thank you. Urgent, turant, aur mahatv yani important, wo aapko classify karne hai. Ready for that, friends? Okay. Now, I'm going to skip this and come back later on this. Let me classify this particular question aapko poochunga main. एक क्वेश्चन मैं आपको पूछता हूं आज. क्वेश्चन ध्यान से सुनिएगा. विच, व्हाट इज दैट वन थिंग, व्हाट इज दैट वन थिंग कुड यू डू विच यू आर डूइंग राइट नाउ, विच यू आर डूइंग राइट नाउ दैट इफ यू डिड ऑन अ रेगुलर बेसिस, ऑन अ रेगुलर बेसिस वुड मेक अ ट्रेमेंडस पॉजिटिव डिफरेंस इन योर पर्सनल लाइफ. And the second question is similar results in your business life or professional life. मैं वापस हिंदी में बोलता हूँ आपको. ऐसी कौन सी एक चीज़ है जो आप कर रहे हो या नहीं भी कर रहे हो और जिसको करने से आपके पर्सनल लाइफ में और आपके प्रोफेशनल लाइफ में बहुत बड़ा इम्प्रूवमेंट होगा, बहुत बड़ा चेंज होगा, बहुत बड़ा डिफरेंस होगा. ऐसी कौन सी एक चीज़ है, ये मैं क्वेश्चन आपको पूछ रहा हूँ. आई विल गिव यू वन मिनट टू थिंक ऑन इट और यू राइट इट डाउन. और सोचिए या फिर लिखिए कि आपने क्या लिखा है. अगर आपको किसी के पास पेन पेपर अगर नहीं है तो बोलिए, आई विल अरेंज फॉर दैट. वन थिंग, नॉट क्वेश्चन, तो मैंने पूछा आपको, आपको क्वेश्चन का आंसर देना है. व्हाट इज इट वन थिंग विच यू आर नॉट डूइंग राइट नाउ एंड इफ यू डू इट दैट विल मेक अ वेरी पॉजिटिव डिफरेंस इन योर पर्सनल लाइफ एज वेल एज योर प्रोफेशनल लाइफ. अच्छा, दोनों का अलग अलग आंसर भी हो सकता है और दोनों का एक आंसर भी हो सकता है. यानी कोई भी ये ऐसी चीज़ है आप चुन सकते हो जो दोनों को इम्पैक्ट कर सकती है, पर्सनल में भी कर सकती हो, प्रोफेशनल में भी कर सकती है. तो सबने लिखा, लिखे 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 लिखा आपने? मुझे मत बोलिए, अभी मैं अभी नहीं पूछूंगा आपको, मैं आंसर अभी मैं आंसर आपको नहीं पूछूंगा, मैं राइट टाइम पे पूछूंगा. टाइम मैनेजमेंट का है ना, तो राइट टाइम पे पूछूंगा आपको मैं. सोच लिया, याद रखना, याद रखना. सोचा आपने, अब लिख लीजिए, आपके पास नोट पैड है, लिख लीजिए. लिख लिया, लिख लीजिए, लिख लीजिए, लिख. ओके सर, आपने लिखा, लिखा सर, आ गया दिमाग में? हाउ अबाउट यू सर, रिटन राइट? ओके फाइन. नाउ एज आई मेंशन टू यू कि मैं आपको थोड़ा थियरी बताऊंगा. तो थियरी इज लाइक दिस. डेफिनेशन ऑफ अर्जेंट, अभी जो आपके दिमाग में अर्जेंट का नोशन है ना, उसको एक बार साइड में रख दो. हम लोग क्या है कि हमारे रूटीन में अर्जेंट को ऐसा वर्ड वापरते हैं ना कि दिन में 50 बार बोलेंगे, अरे अर्जेंट अर्जेंट अर्जेंट. फोन में अगर नहीं रहेगा तो भी अर्जेंट है, बैंक में अगर अपने को लेट होता है तो बोलेगा ये अर्जेंट है, क्योंकि अपने को अर्जेंट, अपने को जल्दी करना है, इसलिए अर्जेंसी का हम थप्पा मार देते सब जगह में. तो अपना जो दिमाग का नोशन एक बार साइड में रख दो, अर्जेंट क्या है. ठीक है, मैं आपको जो मेरा डेफिनेशन है अर्जेंट का वो मैं आपको बताऊंगा, सो दैट यू विल बी एबल टू क्लासीफाई योर एक्टिविटीज इन योर डेली रूटीन इन अ राइट वे. That is the only way, only thing I am trying to distinguish that. So urgent का आपको मैं आपको क्या है? Urgent means it requires immediate attention. It is now, right now. For God forbid, अगर यहाँ पे कुछ समझो गिर गया कि कुछ फूट गया तो urgent हो गया ना उसको clean करने के लिए, अगर fire हो कुछ, whatever it is there. It is urgent. It is right now. Then urgent matters are usually visible, दिखाई देते हैं. Urgent matters are usually visible, नजर आती है. ऐसी कोई मैटर आपको लगता है कि अर्जेंट है बट वो दिखाई नहीं देती, बहुत कम रहती, जनरली लोग दिखाई देती है अर्जेंट मैटर्स. ओके, व्हाट एल्स? दे प्रेस ऑन अस, यानी कुछ फूट गया तो मुझे कोई एक्शन लेना पड़ेगा कि चलो कुछ उसको कुछ करो. मैं बेल आई या फोन बजा तो चलो उसको एड्रेस करना पड़ेगा कि अर्जेंट हो गया. दे प्रेस ऑन अस, दे आर, वी रिएक्ट टू अर्जेंट मैटर्स, वी रिएक्ट टू अर्जेंट मैटर्स, वी डोंट टेक समथिंग प्रोएक्टिवली बट वी रिएक्ट टू अर्जेंट मैटर्स, राइट? व्हाट एल्स? They are often pleasant, easy, fun to do. कभी कभी हमको क्या लगता है, ये बहुत ट्रिकी है. They are pleasant, easy and fun to do. यानी क्या है कि sometimes, I'll give an example, कि ऐसे urgent matters pleasant कैसे हो सकते हैं? नहीं होते ना, बिकॉज हमारा वो थिंकिंग है. बट कभी कभी ऐसे हो भी सकते हैं, कभी कभी ऐसे हो भी सकते हैं. I'll give you an example. जैसे मेरा एक स्कूल फ्रेंड जैसे US में अभी शिफ्ट हो गया है एंड वो मुझे फोन करता है सुबह कि अरे सिड, आई एम इन मुंबई एयरपोर्ट में, यहाँ पे हूँ और मेरा कनेक्टिंग फ्लाइट है सिंगापुर का, मेरा 2 घंटा मेरा ट्रांजिट में हूँ मैं, कैन यू कम एंड मीट मी?
आई रियली वॉन्ट टू चैट विथ यू एंड ओल्ड मेमोरी. मैं भी, अरे यार इतने जूना मेरा बेस्ट फ्रेंड मुझे मिलने बोल रहा है, ऑफिस में काम है, इधर भी काम है, वो भी काम है, बट वो बोल रहा है 2 घंटे का ही टाइम है ना, वो अर्जेंट हो गया ना. और इवन आई लाइक टू डू दैट, आई वॉन्ट टू रिकंडल माई ओल्ड स्कूल मेमोरीज, तो वो अर्जेंट हो गया ना मेरे लिए. ऑल दो वो प्लेजेंट भी है, वो कोई ऐसा कुछ नहीं है कि मुझे अनप्लेजेंट है. सो आई एम गिविंग एन एग्जाम्पल, ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स आपके लाइफ में है जिसमें मैटर्स अर्जेंट हो सकती है और यू लाइक ऑल्सो टू डू. ओके, जैसे आपके इधर कोई समझो व्हाट्सएप नोटिफिकेशन चालू करते हैं, किसी ने चालू कर दिया व्हाट्सएप नोटिफिकेशन अपना. सम पीपल हैव व्हाट्सएप नोटिफिकेशन ऑन, फोन बंद भी रहेगा लेकिन व्हाट्सएप किसी का आया तो चालू हो जाता है. किसी ने 50 नोट नोट डाल दिए, टिंग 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 कर दिया, वो फोटो डाल दिया किसी का, वो डाल दिया, तो एक बार तो लगेगा क्या हो गया फोन में है ना. और व्हाट्सएप खुल के देखने का 2-5 मिनट तो मजा आएगा ना, कोई दूसरे ग्रुप में क्या हो रहा है. तो अर्जेंट भी हो गया, इतना क्या नोटिफिकेशन आ गया, और तुरंत वी लाइक ऑल्सो टू डू दैट, करेक्ट. सो आई एम गिविंग यू सम एग्जाम्पल्स विच आर अर्जेंट एज वेल एज प्रेजेंट. एवरीबडी क्लियर विद द डेफिनेशन ऑफ अर्जेंट? एवरीबडी क्लियर अर्जेंट का डेफिनेशन क्या है? सो देन वी कैन प्रोसीड टू द नेक्स्ट. एनी क्वेश्चंस सर? क्वेश्चंस है आपको? नहीं? ओके ग्रेट. हाँ बोलिए ना सर. Oh, you're 80. You don't look like 80, sir. Sure. तो आप भले यंग हो के ओल्ड हो, आपका डोमेन समझो वर्क का है कि रिटायरमेंट का है, इट डजंट मैटर. द ब्यूटी ऑफ दिस कॉन्सेप्ट विच वी आर डिस्कसिंग राइट नाउ आर यूनिवर्सली एप्लीकेबल, ऑल परवेसिव. दैट इज वॉट आई एम ट्राइंग टू एड्रेस. तो आपकी एक्टिविटीज आपके व्यू पॉइंट आपके कॉन्टेक्स्ट से देखिए. बट मैं जो आपको रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि जो डेफिनेशन मैं आपको बता रहा हूँ वो डेफिनेशन की क्लैरिटी ले लीजिए, फिर आपकी एक्टिविटीज में कुछ कन्फ्यूजन है तो आई एम देयर टू हेल्प यू अराउंड फॉर दैट ऑल्सो. सो आई रिस्पेक्ट यू फॉर दैट. सो यू इवन यू विल गेट सम वैल्यू आउट ऑफ दिस इन योर कॉन्टेक्स्ट ऑफ वॉट इज योर डेली रूटीन, फॉर श्योर, फॉर श्योर. ओके, आई होप दैट क्लियर क्लैरिफाइज दैट. ओके, सो एवरीबडी अलाइन अर्जेंट. ओके, सो विल प्रोसीड टू द नेक्स्ट. यस प्लीज. कभी कभी वो मैटर गिवन टाइम के अंदर पूरा नहीं हुआ. हाँ, देन टेंशन स्टार्ट. टेंशन स्टार्ट होता है ना. अरे हाँ, फिर हाँ, तो वो तो टेंशन स्टार्ट होता है बराबर. डेडलाइन तो हर एक की डेडलाइन होती है. मेरी डेडलाइन थी कि मुझे यहाँ पे आना है ये टाइम पे, ठीक है, मेरी डेडलाइन थी. मुझे वापस 5:30 बजे उधर भी जाना है, वो भी मेरी डेडलाइन है. तो वो कभी कभार समझो ट्रैफिक मिल गया, ये हो गया, वो तो होने ही वाला है. वी आर और ऐसे कॉन्टेक्स्ट में रहने ही वाला है. तभी वॉट इज अवर रिएक्शन टू दैट सिचुएशन विल मेक द डिफरेंस. वॉट इज इन माई कंट्रोल, आई एम डूइंग इट, बट देर आर समथिंग विच इज बियॉन्ड माई कंट्रोल, राइट. तो वो क्लैरिटी आपको बहुत जरूरी आने के लिए. टेंशन लेंगे भी क्या होने वाला है, जो होने वाला है वो तो होने वाला है अल्टीमेटली. आई मीन आप तो मेरे से ज्यादा आपने देखा है, बट टेंशन लेके कुछ हुआ है? डिफरेंस नहीं हुआ है ना. हाँ, अपना सब ब्लड प्रेशर बीपी ये सब चालू हो जाता है. पावर ऑफ लूजिंग कंट्रोल, या करेक्ट. सो या सो दैट्स अ वेरी वैलिड पॉइंट, बट दैट इज नॉट व्हाट इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ व्हाट वी आर टॉकिंग ऑफ. वी आर फोकसिंग दैट कैसे हमारी एक्टिविटीज को हम बायफर्केट करें अर्जेंट में और इंपॉर्टेंट में. तो अर्जेंट का डेफिनेशन मैंने आपको बता दिया. सर यू हैव समथिंग टू से? या ओके फाइन. नाउ वी एम गोइंग टू द नेक्स्ट स्लाइड वेयर वी टॉक अबाउट डेफिनेशन ऑफ इम्पॉर्टेंट. ओके, अभी ये इम्पॉर्टेंट का भी जो आपका जो नॉर्मल वर्ड्स आप वापरते हो ना, जरूरी है, महत्वपूर्ण है, इम्पॉर्टेंट है, इम्पॉर्टेंट है, इट्स ए वेरी कॉमन यूज वर्ड. फाइन, सो आई एम नॉट सेइंग कि आप वो कॉमनली यूज वर्ड अपना नहीं रखे, बट जो हम आपको बता रहे हैं मेरा डेफिनेशन जो है वो डेफिनेशन से आप क्लासीफाई करेंगे तो आपको पूरी क्लैरिटी मिलेगी. व्हाट इज द डेफिनेशन? इज इट हैज टू डू विथ रिजल्ट्स. एनी एक्टिविटी विच इज इम्पॉर्टेंट, विच यू से इट इज इम्पॉर्टेंट, उसके फाइनल रिजल्ट से उसका इम्पैक्ट होना ही चाहिए. अगर वो रिजल्ट से इम्पैक्ट नहीं है तो इट इज नॉट इम्पॉर्टेंट. इट इज नॉट इम्पॉर्टेंट. वो टाइम पास एक्टिविटी है, इट इज नॉट इम्पॉर्टेंट एक्टिविटी. इट हैज टू डू विथ रिजल्ट्स. इट कॉन्ट्रीब्यूट्स टू योर विजन और योर मिशन. यानी आपका कुछ गोल है, जैसे सर ने पहले बताया था कि ये मेरा एंड टारगेट है. वो एंड टारगेट के लिए जो भी एक्टिविटी आप करेंगे, छोटी छोटी एक्टिविटी करेंगे, वो सारी एक्टिविटीज इंपॉर्टेंट हो जाएगी. अगर वो आपको थोड़ा भी 1% भी आपको बढ़ाती है टू अचीव योर फाइनल गोल और मिशन, दैट इज द क्लासिफिकेशन ऑफ
contributing to your vision and mission. What else? It contributes to a high priority goals, we have already addressed, and important matters, this is very good, requires more initiative, more proactivity, and we must act. कोई हमको जबरदस्ती बोलेगा नहीं कि आप ये चीज करो. Important activities को हमको खुद initiative लेना पड़ेगा. We have to act to make things happen. We have to seize the opportunity to make things happen. This is very, very important. This is very, very critical. यानी कोई भी important महत्वपूर्ण activity को आपको जबरदस्ती जो बोलेगा वो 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 definition नहीं है. हमको खुद action लेना है. That is very important. That is very important. Are we clear with this definition of important? Absolutely clear. कुछ questions है कि कौन सी activity अभी आएगी आपको भी, जैसे मैं आपको बताऊंगा ना कि ये activity urgent में जाएगी कि important में आएगी, आप भी आपके दिमाग में भी आएगा question. तो ये definition we can refer to that again also. We can classify that. But at this moment, ये definitions are very clear, right? Now I am going to distribute to you a leaflet. Sir, एक pass के ना कर लो. Just take one and pass this. Everybody's got? Okay, you got one more, right? Yeah. You got? Yeah. All right. Okay, give it to one. Okay. Everyone's got? All right. Now, this is what I call the time management matrix. ये time management matrix से चार boxes बनाए हैं. और जो पहला page है, पहला page is on the activities front. जो activities लिखी है पहले page पे. Over here, sir. यहाँ पे activities लिखी है, पहला page activities है. तो ये जो मैं आपको बता रहा हूँ, ये चार बॉक्सेस जो है, ओके, दिस इज इंपॉर्टेंट, दिस अर्जेंट. नाउ मैं आपको बताऊंगा कि हाउ डू यू रीड दिस फोर बॉक्सेस और फोर क्वाड्रेंट्स है, चार बॉक्स को हम कैसे बताएंगे. तो यहां पे देखिए सर, ये जो पहला बॉक्स है, ओके, इज द फर्स्ट बॉक्स. दिस इज हैविंग ऑल द एक्टिविटीज विच आर अर्जेंट एज वेल एज इंपॉर्टेंट, एंड दिस इज टर्म्ड एज क्वाड्रेंट वन. वहां पे लिखा भी है, दिस इज क्वाड्रेंट वन. सो ऑल एक्टिविटीज विच आर बोथ इंपॉर्टेंट एंड अर्जेंट ये बॉक्स में आएंगे. कौन से बॉक्स में आएंगे? फर्स्ट बॉक्स. ओके, सेकेंड, कमिंग टू द सेकेंड, सेकेंड इज important but not urgent, important but not urgent. So actually this has to be urgent and this has to be not urgent. This will give you more clarity. Okay, so it is important but not urgent. All those activities which are important but not urgent will come in box 2. Everybody together? Yeah. Now next box is not important but urgent, and this will come in box 3. Okay, and the last box, which is not urgent and not important, this is box 4. Abhi I will start reading some of the activities which are there in each box, aur aap apne life mein se वो एक्टिविटीज़ को आप देखिए कि आपकी जो भी है डेली रूटीन की एक्टिविटीज़ कहाँ पे फॉल होती है. तो जैसे फर्स्ट बॉक्स में क्या एक्टिविटीज़ लिखी है? क्राइसिस, प्रेसिंग प्रॉब्लम्स, डेडलाइन ड्रिवन प्रोजेक्ट्स. यानी मुझे यहाँ पे एक करना ही पड़ेगा, बॉस ने बोल दिया है, ख़त्म हो गया, दो दिन में पूरा करना ही है चीज़. तो ये आपका मैटर हो गया अर्जेंट एंड इम्पॉर्टेंट हो गया, क्राइसिस जैसा है, डेडलाइन ड्रिवन प्रोजेक्ट हो गया, दैट इज़ फर्स्ट बॉक्स में आ गया. घर में कोई इश्यू है कि चलो आज भी समझो, इफ यू आर स्टेइंग इन द रेंटेड प्रीमाइसेस, लैंडलॉर्ड ने बोल दिया, दो महीने का नोटिस खत्म, एग्रीमेंट क्लोज, डेडलाइन ड्रिवन, घर का मामला है, इम्पॉर्टेंट एज वेल एज अर्जेंट. गॉट इट? एग्जाम का टाइम टेबल आ गया है, अभी 50 दिन ही बाकी है पढ़ने के, चलो भाई लग जा काम पे, डेडलाइन आ गए, क्राइसिस, प्रेसिंग प्रॉब्लम, इम्पॉर्टेंट एज वेल एज अर्जेंट. क्लियर ऑन दिस? या Now coming to the second activity, second quadrant activities, prevention, capability improvement. यानी कुछ मेरा कुछ मुझे कुछ बचाना है,
I want to do something which I can stop from damage. So prevention, capability improvement. मुझे मेरा performance बढ़ाना है, health के लिए बढ़ाना है, काम के लिए बढ़ाना है. That is capability improvement. Relationship building, mother के साथ, बच्चों के साथ, friends के साथ, relatives के साथ, relationship building भी आएगा वहाँ पे. Recognizing new opportunity, अरे मेरा business stagnant हो रहा है, कुछ नया product निकालता हूँ, कोई नई opportunities देखता हूँ, कुछ नया networking करता हूँ, कुछ इधर मिलने जाता हूँ. That is recognizing new opportunities. And the last, planning and recreation. यानी थोड़ा चलो शाम को चलो टहलने जाते हैं, कुछ recreation कर लेते हैं, संडे को थोड़ा सो जाते हैं आधा एक घंटा. We get refreshed, we'll catch up on our sleep. We are recreating, movie देखने जाते हैं 15 दिन में एक बार. That's recreation. वो भी जरूरी है life में, right? So all these activities will come in important but not urgent. Okay. Now quadrant 3. Not important yet urgent. Activities are interruptions. Some call us. अरे वापस फोन आ गया. अरे काम में बैठा हूँ. अरे घर से वापस फोन आ गया. भाई नहीं आई है. और सम अदर, यहाँ पे घर में बैठा हूँ और ऑफिस से फोन आ गया. अरे ये भी इशू है. ओके. सो देर आर इंटरप्शन बेसिकली. सम कॉलर्स, सम मेल्स. पचासों सैकड़ों मेल आते हैं. कितने काम के रहते हैं. यू सी इन द इनबॉक्स इज फ्लडेड. सम रिपोर्ट्स, सम मीटिंग्स. मीटिंग्स तो सबसे बड़ी टाइम पास ही है. चलो अल्टीमेट आउटकम कुछ नहीं होता है वो मीटिंग. कुछ ना कुछ मीटिंग करो, मीटिंग करो. बताना है ना, वी आर बिजी बींग बिजी. तो मीटिंग. प्रॉक्सीमेट प्रेसिंग मैटर्स. यानी ये क्या है कि कुछ चीज़ें इंपॉर्टेंट नहीं होती बट अर्जेंट हो जाती है. यानी इंपॉर्टेंट यानी आपके गोल को, इट इज़ नॉट कनेक्टेड टू योर गोल. फॉर एग्जाम्पल आपका गोल ऐसा बिल्डिंग में समझो, फॉर एग्जाम्पल कि अचानक ही पानी का कुछ इशू आ गया एंड यू आर द सेक्रेटरी ऑफ द बिल्डिंग. ठीक है. तो आपको तो ऑफिस देके आप निकले हो घर से बाहर, वो वॉचमैन आके बोलता है सर साहब देखो जरा पानी का ये आया है तो जरा आपको देखना पड़ेगा ऐसा क्या है. तो वापस आधा एक घंटा चला गया उसमें. वो क्या, वो अर्जेंट हो गया ना एक्टिविटी. वो बीएमसी वाला आदमी है, उसको करना पड़ेगा ना काम उसका. बट इट इज़ नॉट कनेक्टेड टू योर गोल और योर मिशन. इट इज़ अर्जेंट बट नॉट इम्पॉर्टेंट. क्लियर? या पॉपुलर एक्टिविटीज. समटाइम्स मैंने बताया कि मेरा दोस्त आ गया है, दो घंटा सिंगापुर लैंडिंग कर रहा है, तो वो पॉपुलर एक्टिविटी है मेरे लिए. दोस्त गपशप मारेंगे, कॉफ़ी पियेंगे, चाय नाश्ता करेंगे और मज़ा आएगा. वो पॉपुलर एक्टिविटी है. इट इज़ बिकम अर्जेंट बिकॉज दो घंटे के लिए ही है. बट इट इज़ नॉट कनेक्टेड टू मी अचीविंग माई गोल और माई रिजल्ट. कुछ नहीं है उसमें. वो तो निकलने वाला है वापस अपने काम पे. सो दे आर ऑल्सो पॉपुलर समटाइम्स. क्लियर ऑन द थर्ड एक्ट? या द फोर्थ एक्टिविटीज आर ट्रिविया. बिजी वर्क. अरे बताना पड़ेगा ना कुछ काम कर रहा हूँ. तो वही वो लैपटॉप चालू है लेकिन कौन सा पत्ते का गेम खेल रहा है मालूम नहीं. उसमें क्या खेल रहे हो. मोबाइल पे काम कर रहे हैं लेकिन कौन सा कैंडी क्रश खेल रहा है वो भी मालूम नहीं हमको क्या कर रहे हैं. तो बींग बिजी. कुछ ना कुछ काम चल रहा है, चल रहा है, चल रहा है. सम मेल. कुछ टाइम पास का मेल कर दिया. सम फोन कॉल. अरे हाँ कैसे हो, क्या है, चल रहा है, ठीक है, गपशप मारो. टाइम वेस्टर्स. प्लेजेंट एक्टिविटीज. सो दीज आर ऑल कमिंग इन द फोर्थ क्वार. एवरीबॉडी क्लियर ऑन द एक्टिविटीज? या क्लियर? अभी ये क्या बता रहा हूँ कि ये तो एक्टिविटीज जो मैंने कर दी. अगर ये एक्टिविटीज करते रहे तो आपका रिजल्ट क्या आएगा आपकी लाइफ में. वॉट वुड बी द इम्पैक्ट ऑन ईच एंड एवरी वन ऑफ योर लाइफ इज देयर इन योर सेकेंड पेज विच इज शोइंग द मैट्रिक्स ऑफ रिजल्ट. तो अगर आप फर्स्ट क्वाड्रेंट की एक्टिविटीज करते रहे जो पिछले पेज में मैंने आपको एक्सप्लेन की है तो आपका रिजल्ट क्या आएगा. स्ट्रेस, बर्नआउट, क्राइसिस. अरे इधर भाग रहा हूँ, ये कर रहा हूँ, वो कर रहा हूँ, डेडलाइन, ये वो, यही होगा ना. ऑलवेज पुटिंग आउट फायर्स. हमेशा यही करना है, ये करना है, बहुत बिजी हूँ, ये करना है, वो करना है. बस यही रिजल्ट आएगा ना आपका. अगर क्वाड्रेंट वन में रहे, वही एक्टिविटीज करते रहे तो यही रिजल्ट आने वाला है आपका. दूसरी आग जलेगी, वो बंद तीसरी, दूसरी तीसरी चौथी, वही चलती रहने वाली है. या द सेकेंड क्वाड्रेंट, उसके रिजल्ट्स क्या आएंगे. विजन, पर्सपेक्टिव, बैलेंस, डिसिप्लिन, कंट्रोल एंड फ्यू क्राइसिस. दिस इज द रिजल्ट विच इज गोइंग टू हैपन इफ यू स्टे इन इंपॉर्टेंट बट नॉट अर्जेंट. ओके. थर्ड क्वाड्रेंट रिजल्ट्स, शॉर्ट टर्म फोकस, क्राइसिस मैनेजमेंट, रेप्यूटेशन, कैमिलियन कैरेक्टर. नाउ व्हाट इज दिस कैमिलियन कैरेक्टर? यानी गिरगिट. गिरगिट की तरह अपना रंग बदलना. सो आई थिंक दोज हु आर मैरिड कैन अंडरस्टैंड दिस. या कि समझो सास बहू के बीच में जब भी होता है ना तो उसको तो अपना काम तो करना ही है. तो मम्मी को बोलता है हाँ मम्मी हाँ, और वाइफ को बोलेगा हाँ हाँ बराबर है बराबर है. अरे छोड़ना, खत्म कर, मेरे को जाने दे आगे.
वो रेप्यूटेशन कैमिलियन कैरेक्टर अपना रंग रंग बदल देगा, लेकिन वो अर्जेंट एक्टिविटी में ऐसा ही हो जाने वाला है सबको. ये टिपिकली अ यस मैन ऑफिस में भी सबको जो यस बोलता रहेगा ना, हाँ हाँ मैं करूँगा, हाँ यस यस मैन, अ यस मैन विल कम इनटू दिस कैटेगरी. सबको जो यस बोलेगा ना वो ये कैटेगरी में फॉल हो जाएगा. अपना खुद का कुछ नहीं करेगा, हाँ सबको हाँ मैं तेरे लिए करूँगा, हाँ मैं भी करूँगा, हाँ करूँगा, हाँ करूँगा, सबका अर्जेंट हो गया हाँ, बट कुछ इंपॉर्टेंट है ही नहीं अपने लिए. तो ये ऐसी बात है, इसमें ऐसा होता है. सी गोल्स एंड प्लान्स एज वर्थलेस, यानी खुद का गोल और प्लान तो कुछ अपना मतलब का है ही नहीं, दूसरों के लिए ही रखना है. फील विक्टिमाइज एंड आउट ऑफ कंट्रोल, खुद कंट्रोल तो है ही नहीं अपने के ऊपर, और बाद में एंड ऑफ द बोलता है मैंने मेरे लिए तो कुछ नहीं किया, पूरा दिन मेरा निकल गया, तो यू फील विक्टिमाइज फॉर दैट. एंड शैलो और ब्रोकन रिलेशनशिप्स, यानी खुद अल्टीमेटली अपने लिए कुछ नहीं कर पाएगा तो वो अल्टीमेटली वो रिलेशनशिप में अफेक्शन लव अंडरस्टैंडिंग रहेगा ही नहीं, आफ्टर अ लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम वो फिर चला जाएगा. सो ऑल दिस विल हैपन इफ यू आर देयर इन क्वाड्रेंट थ्री. दिस आर द रिजल्ट्स इन क्वाड्रेंट थ्री. ओके, नाउ द लास्ट क्वाड्रेंट विच आई डोंट वॉन्ट टू एक्सप्लेन फर्दर, उसमें टोटल इरिस्पॉन्सिबिलिटी है, फायर्ड फ्रॉम जॉब्स, डिपेंडेंट ऑन अदर्स और इंस्टीट्यूशंस और बेसिक्स फॉर बेसिक्स. सो दिस आर द रिजल्ट विच यू विल गेट इफ यू आर स्टेइंग इन क्वाड्रेंट फोर. ओके, इज एवरीबडी क्लियर विद दिस? उसमें कुछ मैंने आपको हर एक एग्जाम्पल से भी एक्सप्लेन किया है. ओके, नाउ फ्रेंड्स, ये जो मैंने आपको जो क्वेश्चन पूछा था ना टाइम मैनेजमेंट के प्रोग्राम में 15-20 मिनट पहले, हाँ, कि विच इज दैट वन थिंग, ऐसी कौन सी एक चीज है जो अगर आप करेंगे, जो अभी नहीं कर रहे हो आप, और वो करने से आपकी लाइफ में, प्रोफेशनल और पर्सनल लाइफ में ट्रेमेंडस पॉजिटिव डिफरेंस आ जाएगा, ऐसी कौन सी एक चीज है? या तो आई वॉन्ट टू हियर फ्रॉम यू दैट वो कौन सी चीज है और वो कौन से क्वाड्रेंट में फिट होती है. जो मैंने चार बॉक्सेस बताए हैं वो चीज कौन से बॉक्स में फिट होती है आप मुझे बताइए, सोच के बताइए. आपकी सेकंड में होती है. ओके ग्रेट, यस सेकंड ग्रेट सर. हाँ नॉट वेस्ट ना, सो नॉट वेस्ट तो उसमें तो वेस्ट होते ही है, तो आप वो कौन सी एक्टिविटी जो करेंगे वो कहाँ पे आएगी? थ्री में कहाँ है नॉट वेस्ट? उनका उनकी एक्टिविटी पहले स्टडी करते हैं. नॉट वेस्ट योर टाइम ऑन ट्राइबल. ओके दैट मींस यू आर गोइंग टू प्लान कि मेरी टाइम में कहाँ जाए. प्लानिंग कौन से क्वाड्रेंट में? यू गॉट योर आंसर, यू गॉट योर आंसर. और किसी का कुछ जिसका टू में नहीं बैठ रहा है, किसी का क्वेश्चन का आंसर क्वाड्रेंट टू में नहीं बैठ रहा है? सी जनरली मैं ये प्रोग्राम करता हूँ तो हंड्रेड ऑफ लोग रहते हैं. ओके, उसमें मैं जब ये क्वेश्चन पहले देता हूँ उनको और बाद में उनका जवाब आता है ना, तो 85-90-95% तक सबके जवाब क्वाड्रेंट टू के ही आते हैं. ओके, कभी किसी को कुछ क्वेश्चन कुछ कन्फ्यूजन है कि अभी नेगेटिव आपने बोल दिया तो थोड़ा उसमें कन्फ्यूजन बैठ के कौन से क्वाड्रेंट में आता है, वो रेक्टिफाई करने के बाद सारे जम का सब उसमें ही आता है कि क्वाड्रेंट टू में ही आता है. ओके, तो एक बात सही है कि जो टाइम मैनेजमेंट का प्रोग्राम मैं आपको कर रहा हूँ कि आई डोंट हैव टू हाँ तो वो मैं बताऊंगा ना सर, होल्ड ऑन ना, वो सेकंड स्टेप है. आप अभी जंपिंग द गन, आप इतना इंपेशेंट अभी मुझे कैसे करना. हाँ तो सर वो मुझे बना मराठी इतना फिनर नहीं है, बट मीन सांगिल थाम्बा थाम्बा जरा. तो उसमें ऐसा है सर कि पहले तो मेरा केस है ना बहुत सिंपल हो गया है टाइम मैनेजमेंट प्रोग्राम में, कि मुझे आपको एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है कि दैट वाई यू हैव टू बी इन क्वाड्रेंट टू, क्योंकि मैंने आपको पूछा था कि कौन सी ऐसी एक चीज़ है जो आप नहीं कर रहे हो और जिसके करने से काफ़ी अच्छा फर्क पड़ेगा, और मैंने आपको पूछा वो क्वेश्चन और आपने जवाब दिया, वो जवाब कौन से बॉक्स में बैठ रहा है? तो बॉक्स टू में बैठ रहा है. यानी मेरा केस एकदम सिंपल हो गया कि मुझे क्वाड्रेंट टू में क्यों जाना है आपको समझाने की जरूरत नहीं है. आपने ही बोला ना कि वो चीज़ आप करेंगे तो आपके लिए बहुत इफेक्टिव होगा. यानी व्हाई यू हैव टू बी इन क्वाड्रेंट टू, इट्स क्लोज्ड, केस इज क्लोज्ड फॉर मी. नाउ कमिंग टू योर क्वेश्चन दैट हाउ टू गो इन क्वाड्रेंट टू. ओके ओके वेट वेट, सो आई गाइड यू फॉर दैट ऑल्सो. ओके दैट इज माई प्रॉमिस दैट यू विल गेट वैल्यू आउट ऑफ दैट. सो फर्स्ट थिंग फर्स्ट क्लियर, वी हैव टू बी इन क्वाड्रेंट टू. क्वाड्रेंट टू इज देयर विच इज नॉट अर्जेंट बट इंपॉर्टेंट बट
not urgent. Important but not urgent. That is what we are talking of. Now, इसमें ऐसा कर सकते हैं, given the time of paucity of time we have got in our program, we have a harvest sheet, okay, जिसे वो बोलते हैं, divide your entire schedule. समझो जिस टाइम से आप मॉर्निंग में उठते हो टिल द टाइम यू गो ऑफ टू रिटायर इन द नाइट, 15-15 मिनट के इंटरवल में आप डिवाइड करिए, 15 मिनट इंटरवल्स में डिवाइड करिए, ओके, एंड देन यू एनालाइज योरसेल्फ. जैसे 15-15 मिनट का एक्टिविटी में प्लान किया कि ये 1-2 इफ यू गेटिंग 6 o'clock इन द मॉर्निंग, सो 6 to 6:15, 6:15 to 6:30, यू डिवाइड योर टाइम इन 15 मिनट गैप्स एंड इंटरवल्स, एंड बिसाइड्स ईच एक्टिविटी यू राइट डाउन विच क्वाड्रेंट डज इट फिट इन. ठीक है, 1, 2, 3, 4 कौन से क्वाड्रेंट में फिट होता है वो डिवाइड करिए. कभी भी कर सकते हो आप ना, अभी आपको याद तो आपको, अगर मैं आपको बोलने करने बैठूंगा ना सर, तो आप कल का भी बहुत रेयरली याद कर पाएंगे थे. हाँ, तो एटलीस्ट कल का आप चालू कर सकते हो ना, समझो आज आप कल के लिए आप करिए, क्योंकि 7 दिन का आपको किसी को याद नहीं रहेगा क्या कर रहे होंगे. सो यू प्रीवियस डे का याद रहेगा कि कल क्या किया था, उससे आप डिवाइड करिए, 15-15 मिनट के गैप्स में डिवाइड करिए, एंड राइट डाउन बिसाइड्स ईच एक्टिविटी व्हाट इज द क्वाड्रेंट इन विच दैट एक्टिविटी इज फॉलिंग इनटू. ठीक है, एट द एंड आप टोटल मारिए कि क्वाड्रेंट 1 में कितने मिनट्स गए, क्वाड्रेंट 2 में कितने मिनट्स गए, 3 में कितने गए और 4 में कितने गए. तो आपको एक जजमेंट मिलेगा कि इन विच क्वाड्रेंट आई एम एक्टिव और कहाँ पे मेरा टाइम ज़्यादा जा रहा है. ठीक है, तो ये बात आपको मालूम पड़ गई. तो अभी ट्रिक मैं आपको बताता हूँ कैसा करना है आपको. आई नीड द डस्टर. हाँ, तो ये क्या है, दिस इज डन, ये हो गया. तो फर्स्ट स्टेप, जो भी आपने एक्टिविटी की होगी ना, जो फाइंड की होगी, तो आप यहाँ पे लिखेंगे ये क्वाड्रेंट 1 में इतना मिनट है, 2 में इतना है, 3 में इतना है, 4 में इतना, आप लिखेंगे ना. सबसे पहला चीज़ आपको अटैक किस में करना है, जैसे आपने बोला है नॉट टू वेस्ट योर टाइम ऑन ट्रिविया और मैटर्स, तो वो नॉट इम्पॉर्टेंट में आएगी ना, ट्रिविया ने क्या नॉट इम्पॉर्टेंट, राइट. सो यू कंप्लीटली एलिमिनेट ऑल दोज एक्टिविटीज विच आर फॉलोइंग इन 3 and 4. इट इज नॉट गोइंग टू हैपन ओवरनाइट, बट इफ यू टेक प्रोएक्टिव एक्शन तो एक हफ्ते में कुछ इंप्रूवमेंट होगा, एक 15 दिन में आपका इंप्रूवमेंट होगा, एक महीने में कुछ इंप्रूवमेंट होगा. सो यू एलिमिनेट ऑल दीज एक्टिविटीज विच आर फॉलोइंग इन क्वाड्रेंट 3 and 4. दैट इज द फर्स्ट स्टेप ऑफ द हाउ विच आई एम टेलिंग. नाउ यू टेल मी फ्रेंड्स, 24 घंटे सबके पास है, ये टाइम अगर बचता है आपकी आपकी आपके दिन का, तो इधर टाइम ज़्यादा जाएगा ना, कहाँ ना कहाँ तो टाइम ज़्यादा जाएगा ना आपका. ऐसा तो नहीं कि वो स्पेस में है वो कुछ वो टाइम उड़ जाएगा, ऐसा तो कुछ नहीं होने वाला है ना. अगर ये टाइम आपका बच रहा है, इतनी मिनटें बच रही है आपकी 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 दिन के, तो इधर ना इधर किधर ना किधर टाइम जाएगा आपका. मुझे बताइए क्या होगा मालूम है, द ब्यूटी ऑफ दिस इज हियर, एज यू स्पेंड मोर टाइम इन 1 and 2, ठीक है, ब्यूटी लाइज इन हियर क्वाड्रेंट 2. जैसे क्वाड्रेंट 2 अगर टाइम ज़्यादा स्पेंड करेंगे ना, दिस विल स्टार्ट टू श्रिंक, दिस विल स्टार्ट टू श्रिंक, यानी क्या होगा, टिपिकली ये क्वाड्रेंट है ना छोटा हो जाएगा, इतना ही होगा, क्वाड्रेंट 1 है ना इतना छोटा हो जाएगा, ओके, और ये बढ़ जाएगा, दिस विल गो राइट टिल द एंड. टिपिकली दिस इज अबाउट 20% and 80%. Why will this happen? There's a logic behind it. See, यहाँ पे क्या activities है? Planning. Okay. आप planning बराबर करेंगे तो crisis कम रहेगी ना, fire fighting कम रहेगा ना. Do you all agree with that? अगर किसी चीज़ को plan करके अगर काम करते हैं तो भागम दौड़ी कम होगी कि नहीं होगी? Yeah. तो जैसा आपका time इसमें ज़्यादा जाएगा, this will start to shrink. एक कैवियट है जो बोलते हैं ना, एक चेतावनी है कि ये क्वाड्रेंट जो है ना, विच इज अर्जेंट एंड इम्पॉर्टेंट, ये आपकी लाइफ में कभी भी जीरो नहीं हो पाएगा, कभी भी आप जीरो नहीं कर पाएंगे. व्हाई फ्रेंड्स, देर आर सम थिंग्स इन लाइफ विच आर बोथ अर्जेंट एंड इम्पॉर्टेंट, विच आर अनअवॉइडेबल, देर बोथ अर्जेंट एंड इम्पॉर्टेंट. There are some things in life which are both urgent and important. So you cannot avoid this quadrant, or you cannot have this as zero. कुछ ना कुछ तो ऐसी activity ज़रूर रहेगी life में जो both urgent and important रहेगी. तो ये आप 20% तक लेके आओ, no problem. Still you are a real effective time manager.
If you bring this down to 20%, you're eliminating 3 and 4 completely in your life. Friends, you have mastered time management, I'm telling you. And this people take a lifetime to do this. Very simple concepts, very basic concepts of the why and the how of it. I've tried to do it in a shrink it in an hour's time in whichever way which I can give that funda to you. And I am telling you, friends, by you know doing this, my concepts of time management have also improved by doing this. Main jitni baar repeat karta hu na, mere funda aur clear hote jaate hain. So before I end, mujhe aur ek important funda mujhe batana hai, which is really close to what I talk of time management. Is, you know, time management हम देखते हैं ना तो हम बहुत क्या बोलते हैं we get a little bit insensitive sometimes, you know, when we look at time management तो एकदम we become relationships और उनको थोड़ा कम अहमियत देने लगते हैं. मेरे लिए मेरा time ही important है. Sometimes that doesn't work all the time in our life. Yeah, one golden principle which I have learned in my whatever wisdom which I have got in my age of my life is that in relationships, there's a trick how to work the relationships. I want to ask you a question, friends. What is the difference between efficiency and effectiveness? हम लोग words तो ऐसे use करते हैं ना, English तो help library में बैठे हैं तो words तो फटाफट आने ही चाहिए, बड़े-बड़े English words. What is the difference between efficiency and effectiveness? Efficiency, okay, and effectiveness. क्या difference है, friends? Yeah, say anything, right or wrong. Sir, please share. मैं एक efficiency and effectiveness में industry का एक example दूंगा. Please, sir. When you have a for any workforce and all, you have 8 hours. Okay. Or 12 hours, whatever it is. Okay. Okay. You work only for 4 hours and you work 80%. Mm-hmm. So your efficiency is 80%. Okay. But you have 8 hours. Mm-hmm. 4 hours is already lost. Mm-hmm. Effectiveness is 8 hours denominator and top may 1/4. So that is your effectiveness. So you know the funda, but हमको कुछ समझ में नहीं, हमको सब bumper गया है. आपको funda मालूम है, मैं समझ गया, but हमको सब bumper गया है. Sales example. हाँ, sales example. Okay. Say medical Okay, so you up or end result ko dekh ha mera characters, they might not have seen that form efficiency guide to see 8-10, but is it interesting how effective is my that form, what result is giving me. Am I getting the output I have expect from this customer? So I got your point that good, great. Efficiency. ठीक है, I got your point. Sometimes it is longer. हाँ, I understand. तो आप जो बोल रहे हो वो थोड़ा productivity का angle भी है. See, productivity और एक English word है इसमें, productivity. तो अपने को efficiency और effectiveness में करना है ना. Without an example, mumble jumble of words भी नहीं है. I'll give you the clarity of efficiency and effectiveness, friends. Are you interested? Say yes. Yes. Okay, fine. So efficiency is doing things right. Okay? That's efficiency. And what is effectiveness, friends? Doing the right. Yes, you got it. This is the simplest and the most clear way of distinguishing between efficiency and effectiveness. It is not mumble jumble of words. There's a real meaning behind it. Efficiency is doing things right. And effectiveness is doing the right things. I can be really efficient, but I can be zero effective. For example, मुझे जाना है वीकेंड के लिए लोनावाला घूमने के लिए, ठीक है?
और मैं जा रहा हूँ, गाड़ी में बैठ रहा हूँ और मस्त सीट बेल्ट लगा दिया है, अच्छा म्यूजिक चालू है, ड्रिंक भी ले लिया है कॉफ़ी का, और कोई ड्रिंक नहीं लिया, कॉफ़ी लिया है तो, और लेफ्ट एंड बराबर राइट लेन पकड़ रहा हूँ मैं, एवरीथिंग इज़ फाइन, 45-50 का एवरेज पकड़ के सब फर्स्ट क्लास कर रहा हूँ, गाड़ी चला रहा हूँ मस्त, मज़े में चल रहा हूँ, बट ये सब मैं एफिशिएंटली कर रहा हूँ, ओके दैट इज़ आई एम डूइंग ऑल द थिंग्स राइट, बट मैं रास्ता ही मैं लोनावाला का नहीं पकड़ रहा हूँ, मैं नासिक का रास्ता पकड़ता हूँ, सो आई एम नॉट डूइंग द राइट थिंग्स, आई एम रियली एफिशिएंट इन माय ड्राइविंग एंड वॉट एवर, बट आई एम नॉट डूइंग द राइट थिंग, सो आई एम नॉट इफेक्टिव एट ऑल, सो ये हाइपोथेटिकल एग्जाम्पल है, बट दिस इज द वे ऑफ क्लियरिटी. और इसमें मैं आपको बोल रहा था रिलेशनशिप को कैसे कनेक्ट करना है, रिलेशनशिप में फ्रेंड्स, एंडिंग दिस प्रोग्राम, आई वॉन्ट टू गो विद दिस पर्टिकुलर थॉट, रिलेशनशिप्स आर वेरी इंपॉर्टेंट इन आवर लाइफ, वी कैन नॉट डू अवे विद रिलेशनशिप्स, बी टू योर पेरेंट्स, योर फ्रेंड्स, योर किड्स, योर रिलेटिव्स, योर एनीबडी, आई मीन रिलेशनशिप्स आर मोस्ट इंपॉर्टेंट, इन रिलेशनशिप्स नेवर एवर टॉक ऑफ एफिशिएंसी. अगर आप रिलेशनशिप्स में एफिशिएंसी का बात करते हो ना, खलास, खत्म, आपका रिलेशनशिप इज नॉट गोइंग टू लास्ट लॉन्ग. इन रिलेशनशिप्स एफिशिएंसी की कभी बात नहीं करो. फॉर एग्जांपल, बच्चा रो रहा है, ठीक है, इज क्राइंग, इज आई मीन रियली हाउलिंग, बहुत रो रहा है, जोर से रो रहा है, और उसको ऑफिस में जाने के लिए लेट हो रहा है, ट्रेन छूट रही है उसकी सुबह सुबह, और वो जोर से चिल्ला रहा है, मेरे पास सिर्फ 3 मिनट है, मेरी ट्रेन निकलने में, तो जो बोलना है बोल, एफिशिएंटली बोल रहा है ना, उसको कुछ समझ में आएगा बच्चे को, वो होने वाला ही नहीं है. गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड का झगड़ा हो रहा है और वो गर्लफ्रेंड बोल रही है यार ये, रो रही है और बोल रही है, कंप्लेन कर रही है, ये कर रही है, वही रिपीट कर रही है, बॉयफ्रेंड गेट लॉस्ट, ये तो खत्म हो गया, रात को 2 बज गए, ये तो समझ नहीं रही है, मैंने तुझे 50 बार बोला तू भी नहीं समझ रही अभी, तो वो एफिशिएंसी आ गई ना, 50 बार, 51 बार, 52 बार, वो कुछ जाने वाला उसके दिमाग में, योर रिलेशनशिप इज गोइंग टू गो फॉर अ टॉस, यू गो एंड टॉक टू योर पेरेंट्स, मम्मी मैं 15 मिनट के लिए आया हूँ, जो भी बात करना है जल्दी कर ले, मेरे को जाने का है, तो बोले बेटा तू जा, तू पहले जा अपना काम पटा के, शांति से आ मिलने के लिए, नहीं तेरा काम पटा किया, वो पर्पस ही सब नहीं होता रिलेशनशिप का जो आप मिलने जा रहे हो. अगर आप एफिशिएंसी लाएंगे ना फ्रेंड्स, वो नहीं काम करेगा रिलेशनशिप में. द ब्यूटी इज इफ यू आर रियली इफेक्टिव, इफ यू आर रियली लिसनिंग टू दैट पर्सन, इफ यू आर रियली गेटिंग देयर वर्ल्ड, आई एम टेलिंग यू फ्रेंड्स, यू विल बी सुपर एफिशिएंट इन रिलेशनशिप ऑल्सो. एक बार समझ लो बच्चा क्यों रो रहा है, एक मिनट रुक जाओ और समझ लो क्या है उसको, तो आप इफेक्टिवली जो करेंगे ना काम, तो आप सुपर एफिशिएंट हो जाएंगे रिलेशनशिप में. कि गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड क्या इश्यू है उसको, कहाँ से किस चीज़ का बुरा लगा है उसको, अगर वो पॉइंट में आप आएंगे ना, तो एफिशिएंट आप ऑटोमेटिकली हो जाएंगे. बाकी तो आप गोल घूमते रहेंगे, टाइम मैनेजमेंट आपका लग जाएगा, आई एम टेलिंग यू. सो फ्रेंड्स, ऑन दैट नोट, आई एम क्लियर अबाउट दैट, आई हैव एडेड वैल्यू टू यू, आई हैव डिलीवर्ड माई सब्जेक्ट ऑन टाइम मैनेजमेंट. And if you have any questions, you can always ask me. We are having this. I delivered it on time. Yeah, that is very important. So that's because we are doing on time management. So we have got our next program, friends, for the viewers, which is there on the 22nd of April. We keep on happening these programs very often. So time management is just one of the concepts which we deal across. It is about your various concepts of how you can apply Think and Grow Rich principles in your life. World-class principles. These are not my principles, friends. These are all tried and tested principles. Sabka Harvard case study ho chuka hai. Sab ban chuke millionaires. Ye study karke. I am just being a catalyst, being there in India. If you are interested to know more about the programs, the contact numbers are there over here as well as on the screen. You can always contact me or the academy. My name is Sid Shah from Think and Grow Rich Academy, and we represent the Napoleon Hill Foundation in India. And it has been a pleasure and to be of service to you today on time management concepts. And I thank each and every one of you over here personally as well as our viewers to spare your time for effectively spending with us. And I hope I have added value in your time management. Thank you so much for your listening. Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you.